भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का क्या अर्थ है? इसका मतलब है कि भारत पूरी तरह स्वतंत्र है। हम किसी भी देश के आदेश पर नहीं चलते, अपने फैसले खुद लेते हैं। राजनीति हो, अर्थव्यवस्था हो या विदेश नीति, यानी हम अपने भारत देश का आंतरिक और बाह्य दोनों फैसला खुद लेते हैं। थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि चैनल पर पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।